ये वही लड़की है ना जिससे तू प्यार करता है? नहीं भाई, उसने तो मुझे कब का छोड़ दिया। फिर ये कौन है कोई। तो अब क्या तू इससे प्यार करता है? हाँ शायद। यार उदित, क्या है ये बार बार प्यार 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 प्यार? प्यार लाइफ में सिर्फ एक बार होता है मेरे भाई। जो बार बार होता है ना, वो प्यार नहीं होता। सही कहा मेरे भाई, प्यार जिंदगी में एक ही बार होता है, लेकिन जब वो प्यार नहीं मिलता ना तो उसका दर्द बार बार होता है, और उस दर्द को कम करने के लिए ये दिल बार बार प्यार करता है। मैं इतना बदल चुका हूँ सनम, तुझसे जुदाइयां करके कि अब